देख रहे हैं कैसे खा पी के अब अभी बाहर टहल रहे हैं। आलिया जोकर, ये जोकर है, बहुत ही ज़्यादा शरारती है। आलिया ज़्यादा तंग करती है इसको। आलिया आलिया आजा, ये देख 51-52 दिन की हो गई आज। जोकर, ए जोकर इधर आओ। उधर उधर बहुत ही ज़्यादा शरारती हैं ये दोनों।